बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, जो चीज़ सबसे ज़्यादा जन्नत में दाखिल करेगी वो अल्लाह का डर और अच्छा इखलाक है। मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इखलाक वो चीज़ है जिसकी कीमत कुछ नहीं देनी पड़ती, हाँ मगर इससे हर इंसान ख़रीदा जा सकता है। बीबी फातिमा सलामुल्लाह अलैहा ने फरमाया, तुम में से बेहतरीन मर्द वो है जिसका इखलाक बेहतर हो और वो अपनी बीवी के साथ मेहरबानी और शफ़क़त से पेश आए। इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, दानाओं में आला दर्जे की दानाई तकवा और कमज़ोरियों में सबसे बड़ी कमज़ोरी बद इखलाकी और बदअमली है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, आला दर्जे का फैयाज़ वो है जो ऐसे लोगों से हुस्न-ए-सुलूक करे जिनसे कोई उम्मीद या आसरा ना हो। वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक एंड शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।